अगर ये अजीब बर्ड आपको कहीं दिख जाए तो उसके पास मत जाना, क्योंकि ये बर्ड इतना खतरनाक होता है कि आपको कुछ ही सेकंड्स में हिप्नोटाइज करके मार सकता है। इसका नाम है ओपियम बर्ड, जो ज्यादातर ठंडे इलाकों में रहते हैं। ये देखने में हम इंसानों की तरह दिखेगा, लेकिन इसकी रियलिटी रोंगटे खड़े कर देगी। दरअसल इसके पास मारने के लिए कोई तरीके नहीं है, लेकिन इसमें इतनी पावर होती है कि अगर आप इसके पास जाओगे तो आप खुद ब खुद हिप्नोटाइज होकर नीचे जमीन पर गिर जाओगे। उसके बाद ये आपको नोच कर खा लेगा, जो कि ये बर्ड रियल में एग्जिस्ट करता है। चाहे तो आप